हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। तो एक नई सुबह और एक नई प्रॉब्लम। ऑफ रोड वाले व्लॉग में देखा होगा कि जो मेरा राउटर है इसमें ब्रेक मेरे काम नहीं कर रहे थे ठीक से। तो इसमें ना थोड़ा ऑयल चला गया है। तो इसमें ऑयल जाने की वजह से ब्रेक पैड्स में भी ऑयल चला गया है, तो प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं। ब्रेक में दिखाता हूँ। तो मैं आज आपको इसका सॉल्यूशन बताऊंगा जो आप घर पे इसको ठीक कर सकते हैं। आपको कहीं बाहर ले जाने की इसको ज़रूरत नहीं है। आपको इसके लिए चाहिए एक सैनिटाइज़र, एक टिश्यू पेपर और ब्रेक पैड्स खोलने के लिए एक प्लायर। तो पहले आपको क्या करना है, अपनी साइकिल लेनी है। आपके पास स्टैंड है तो ठीक है, नहीं तो इसको कर लेना है उल्टा। इसको उल्टा करने के बाद आपको खोलना अपना रियर व्हील। खोलते हैं। हमारा रियर व्हील खुल चुका है। आपके रियर व्हील के खुल जाने के बाद आपको क्या करना है, जो राउटर है इस पर थोड़ा सैनिटाइज़र लगाना है और टिश्यू पेपर साफ करना है इसको। ये टिश्यू और ये सैनिटाइज़र, टिश्यू पे सैनिटाइज़र लगाना है। इसके बाद कर देना इसको साफ ठीक से। ये देखो, ये क्लीन हो चुका है पूरा अच्छे से। अब और सेकंड स्टेप चलते हैं। तो सेकंड स्टेप है, ये वाला थोड़ा लंबा स्टेप है। सेकंड स्टेप ये है कि आपको जो आपके ब्रेक पैड्स हैं इनको बाहर निकाल लेना है। मैं बताता हूँ आपको इनको बाहर कैसे निकालते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ये जो नट टाइप है इसको उस साइड से ना इसको दबाना है। ये प्लायर से इसको दबाना है और फिर इसको बाहर निकाल लेना है। मैं दिखाता हूँ। तो ये है वो जिसको हमने बाहर निकाला है अभी। इसको बाहर निकाल लेना और डालते हुए ना इसको ना दबा देना है आगे से, तो ईजिली अंदर डल जाएगा ये। इसके बाद क्या करना है, आपने ब्रेक पैड्स को बाहर निकालना है। हमारे ब्रेक पैड्स बाहर निकल चुके हैं। आपने कुछ नहीं करना, सिंपली ये लगे होते हैं, आपको इधर से उंगली डालनी है और आगे को इसको पुश करना है, या बाहर निकल जाएगा। ब्रेक पैड्स भी ख़राब हो गए हैं मेरे। तो नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है, इसको जो ये आपके ब्रेक पैड्स है इसको पहले अपने हैंड वॉश से साफ़ कर लेना है। फिर उसके बाद बताता हूँ। उसके बाद पहले ये करते हैं। इसके बाद आपको ये लेने हैं अपने ब्रेक पैड्स, इस पर हैंड वॉश डालना है। इनको साफ़ करना है ठीक से। थर्ड स्टेप में आपको इनको गैस पे रख के गर्म करना है, थोड़ा हीट कर लेना है मतलब इनको। अभी इनको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब तक ठंडे होते हैं तब तक करते हैं वेट। तो फाइनली ब्रेक पैड्स सूख गए हैं, ठंडे हो गए हैं। ये मतलब अभी गर्म है पर इतने गर्म नहीं है। तो इनको इंस्टॉल करने से पहले आपको क्या करना होगा, सैंड पेपर लेना होगा। ये आपको किसी भी हार्डवेयर शॉप में मिल जाएगा 2, 4, 5 रुपए का। तो आप वहाँ से ले सकते हो उसको। और फिर इसको ना साफ़ करना है ब्रेक पैड्स को इसके साथ। मैं दिखाता हूँ। आप इसको देख सकते हैं कितनी धूल निकली है इसमें से। दूसरा करते हैं अब साफ़। अब लगने के लिए रेडी हो चुके हैं, तो अब इनको इंस्टॉल करते हैं बाइक में। ये भी दिखाता हूँ कि इंस्टॉल कैसे करना है।
तो फाइनली अभी सारा प्रोसेस हो चुका है डन। तो अभी चेक करते हैं ब्रेक्स। ब्रेक्स क्या होता है, हाइड्रोलिक्स ब्रेक्स हैं, तो उसमें प्रेशर बनाना पड़ता है। सारा प्रेशर लूज़ हो गया था। हाँ, अब मेरे ब्रेक्स पहले जैसी हो चुकी हैं। तो गाइस अगर ये ब्लॉग पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को करें सब्सक्राइब। आई होप कि मेरे 1K सब्सक्राइबर्स भी बहुत जल्दी हो जाएंगे। फिर उसके बाद एक नई ट्रिप, नई जगह, नए ब्लॉग।